मुझे यकीन है आपने शॉटगन के बारे में सुना होगा, लेकिन इसके पीछे की कुछ मजेदार बातें जानते हैं? शॉटगन, जिसे हिंदी में बंदूक भी कहते हैं, का इतिहास काफी पुराना है। क्या आप जानते हैं कि 19वीं सदी में शॉटगन्स का इस्तेमाल सबसे ज्यादा शिकार के लिए होता था? आजकल शॉटगन्स का प्रयोग कई तरह की एक्टिविटीज में होता है, जैसे कि स्पोर्ट्स, शूटिंग, होम डिफेंस और यहां तक कि म्यूजिक वीडियोज में भी। एक और दिलचस्प बात, शॉटगन के कारतूस में छोटे छोटे गोलियों का समूह होता है, जिसे बर्ड शॉट कहते हैं, और कभी कभी तो इसमें बड़ी गोलियां होती हैं, जिन्हें स्लग कहते हैं। शॉटगन की पावर और फ्लेक्सिबिलिटी इसे बनाती है सबसे अनोखी। और हां, शॉटगन के अलग अलग कैलिबर भी होते हैं, जैसे 12 गॉज और 20 गॉज। तो अगली बार जब आप शॉटगन के बारे में सुने, तो इन मजेदार तथ्यों को जरूर याद रखें। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।